दोस्तों आप देख रहे हैं ये हमारे पास एलजी की वॉशिंग मशीन है। प्रॉब्लम इसके अंदर ये है कि ये एक ही तरफ घूम रहा है, ये तो भाई रुकने का नाम ही नहीं ले रहा है। अब आपको मैं बताऊंगा इसके अंदर प्रॉब्लम क्या है। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें, क्योंकि इसमें आपका कुछ भी नहीं जाएगा, हमें एक मोटिवेट मिलता है वीडियो बनाने के लिए। आप देख रहे हैं कि ये एक ही तरफ घूम रहा है। अब मैं बताता हूँ इसके अंदर समस्या क्या है। या तो इसका जो टाइमर है, जब आप इसको घुमाते हैं वो टाइमर आप इसे चेंज करें, और दूसरा नंबर इसकी वायरिंग में भी फॉल्ट हो सकता है, तब भी ऐसी प्रॉब्लम आती है। सो गाइस प्लीज़ लाइक करके सपोर्ट तो कर दो यार।